हेलो दोस्तों, आज फिर से एक वीडियो लेके आया हूँ। आज हमारे पास आया है पोको X3, जिसमें कि कैमरा काम नहीं कर रहा है। मोस्टली इसका जो फ्रंट कैमरा है वो एरर दे देता है, या तो ब्लैक स्क्रीन हो जाती है। कभी कभी जो है बैक कैमरा भी वर्क नहीं करता और कभी कभी हैंग करता है कैमरा ओपन करने पे। ठीक है, पहले हम जो है फ्रंट कैमरा में ज़्यादा दिक्कत आ रही तो पहले इसी को हम चेक करेंगे। जो इसका कैमरा कनेक्टर है, पहले इस पे हम GR चेक करेंगे। ठीक है, सबसे पहले यही करना होता है कि जो कैमरा कनेक्टर है, इसकी जो पिन रहती है, इन पे सभी पे हमें GR चेक करना होता है। कौन सा कोई पिन मतलब GR नहीं आ रहा होगा, कोई पिन मिस होगी इनमें से, या कोई कुछ और भी हो सकता है। ऐसा नहीं है, ऑलरेडी किसी भाई ने इस पे काम कर रखा है। तो ये जो LDO लगा होता है यहाँ पे फ्रंट कैमरा के लिए, ये ऑलरेडी चेंज कर रखा है किसी भाई ने। तो हम क्या करेंगे, हम सेटअप्स ये फॉलो करेंगे। पहले सबसे पहले हम GR चेक करेंगे। जो कैमरे का कनेक्टर है इस पे GR चेक करेंगे। ठीक है, आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस वाली पिन पे आ रहा है, ये ग्राउंड है, इस पे कुछ भी नहीं आ रहा, ग्राउंड है, वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, ग्राउंड है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है। ठीक है, अभी इस साइड चेक करेंगे, वैल्यू आ रही है, वैल्यू आ रही है, ये भी ग्राउंड है, इस पे वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, ये ग्राउंड है, इस पे वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, इस पे भी वैल्यू आ रही है, ये ग्राउंड है और इस पे वैल्यू आ रही है। इन सब को मैंने चेक करा, आपने देखा मल्टीमीटर पे किस पे कितनी वैल्यू आ रही। ठीक है, हमें ये वाली पिन जो है यहाँ पे, इस पे कुछ भी GR नहीं आ रहा है। ठीक है, हो सकता है ये जो पिन है यहाँ पे ऐसे ही हो, कंपनी की तरफ से OL हो, जिस पे कुछ भी वैल्यू नहीं आती, नॉट कनेक्टेड हो। मगर मैंने चेक करा स्कीमेटिक में, जो ये पिन है ये डायरेक्ट किसी भी कंपोनेंट, कोई भी कंपोनेंट नहीं है इसके बीच में, ये डायरेक्ट CPU के नीचे जा रही है। ठीक है, जो CPU है ये डायरेक्ट CPU के नीचे जा रही है। इसको क्या करना होगा, हमें पहले CPU रिफिक्स करना होगा। ठीक है, जो CPU है इसको हमें रिफिक्स करना होगा। अगर रिफिक्स के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, GR आ गया वहाँ पे, तो इसका मतलब है हमारा कैमरा काम करने लगेगा। ठीक है,
तो आपने पूरा प्रोसेस देखा कि इसमें कहाँ से दिक्कत थी और क्या किया मैंने। पोको X3 जो कैमरा काम नहीं कर रहा था, आप देख सकते हैं फ़ोन भी बूट अप हो चुका है। अभी पूरा बूट होने के बाद इसको चेक करेंगे कि जो कैमरा में इशू आ रहा था फ्रंट कैमरा में, कभी कभी इसका बैक कैमरा भी काम नहीं कर रहा था, तो मोस्टली इसके फ्रंट कैमरा में इशू आ रहा था। तो फ्रंट कैमरा टोटल भी काम नहीं कर रहा था इसमें, बैक तो कभी कभी चलता था। तो अभी चेक करेंगे। ये हो गया बैक कैमरा और ये हो गया फ्रंट कैमरा। ठीक है, अगर मेरी वीडियो पसंद आ गई हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।